आज हम आपके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लाए हैं जिसकी बहुत सी खसूसियात हैं। अब गीजर के गर्म पानी के इंतजार में वक्त को जाया ना करें, जब चाहे गर्म पानी हासिल करें और अपनी जिंदगी को आसान बनाएं। जी हाँ, किचन फॉसेट हीटिंग टैप, जिसको इलेक्ट्रिक हीटिंग टैप भी कहा जाता है। ना ही गर्म पानी करने का झंझट, ना ही किसी गीजर की जरूरत, और सबसे बड़ी बात, ना ही गैस की जरूरत। आपके सामने छोटा सा LED डिस्प्ले है जिसके ऊपर नंबर्स आ रहे हैं। इसको हीटिंग टेम्परेचर बोलते हैं, जो आप अपनी मर्जी से सेट कर सकते हैं और जितना चाहे गर्म पानी हासिल कर सकते हैं।